ये बदतमीज लड़का चलती बस से इस लड़की को फाइन किस देता है। लड़की इस दूसरी लड़की को कहती उस लड़के ने अभी मुझे किस करने की कोशिश की, उसने पहले अपने हाथ पे किस किया और वही हाथ मेरे गाल पे लगाया। फिर ये दूसरी लड़की बस के फोटो खींच के कहती हे चल पुलिस स्टेशन अभी जाके उसकी कंप्लेन करते हैं। ये कहती तब तक तो लड़का निकल जाएगा, मेरा भाई रोज इसी बस में जाता है, उसे फोन करके बताती हूँ। फिर लड़की वो अपने भाई को सारी बात बताती है, तभी उसका भाई आके बस रुकवा देता है और फिर बस में चरच के अपनी बहन को कहता को हे वो लड़का जिसने तुझे सेड़ने की कोशिश की। लड़की कहती यही है वो लड़का। फिर ये उस लड़के का कॉलर पकड़ के कहता हरामजादे तूने मेरी बहन को सेड़ने की कोशिश की। तभी ये लड़का कहता कि पहले तू बता कि तूने मेरी बहन को सेड़ने कोशिश कैसे की। ये कहता क्या बकवास कर रहा है। तभी इस लड़की बहन को देखकर इस तोते उठ जाते हैं। अब आगे सच्चाई जानने से पहले आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दरअसल ये लड़का इस लड़के की बहन को रोज बस में सेड़ता था, इसलिए उसे सबक सिखाने के लिए लड़के ने ऐसा किया।